दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही, आपका मोबाइल फ़ोन का स्पीकर से है ना बिल्कुल ही स्लो आवाज़ आ रही है, बिल्कुल ही कम आवाज़ आ रही है। तो इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं विदाउट किसी शॉप पर जाए बिना, विदाउट अपने फ़ोन का स्पीकर को बदलवाए बिना आप अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर है ना मैं आप लोगों को आपके मोबाइल की 3 ऐसी खुफिया सेटिंग्स बताऊँगा, जिसको एक बार आप अपने मोबाइल में अप्लाई कर दोगे ना, जो आपके फ़ोन के स्पीकर से बहुत ही स्लो आवाज़ आ रही थी ना, अच्छे से आवाज़ आने लग जाएगी, अच्छे से तेज आवाज़ आने लग जाएगी। तो वो कौन कौन सी सेटिंग्स है, उनको आप अपने मोबाइल में कैसे सेट आउट कर सकते हो, सब कुछ इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे जरूर सेट कर लो और एक प्यारा सा कमेंट कर सकते हो। कमेंट में आप लोगों को क्या करना है दोस्तों, आप अपने फ़ोन का नेम कमेंट कर देना, क्योंकि मेरे को एक न्यू फ़ोन लेना है। जिस फ़ोन के सबसे ज़्यादा कमेंट आएंगे ना, मैं वही फ़ोन ले लूँगा। तो सिंपली सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना। मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाने के बाद यहाँ पर आप सभी के मोबाइल में एक सेटिंग्स जरूर होगी, जिसका नाम होता है साउंड एंड वाइब्रेशन। 110% ये सभी सेटिंग्स आपको अपने मोबाइल में मिल जाएगी। तो साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर टैप कर देना। यहाँ पर आप लोगों को 3 सेटिंग्स दिख जाएगी, मीडिया की, रिंगटोन की, अलार्म की। इन तीनों को है ना सबसे पहले तो फुल कर देना, ठीक है, बिल्कुल फुल कर देना। बिल्कुल फुल करने का नीचे की तरफ आ जाना। यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिख जाएगा साइलेंट मोड का, ये आपके डिवाइस में है ना ऑन मिलेगा ऐसे। तो सिंपली सबसे पहले इस सेटिंग्स को ऑफ कर देना, ठीक है। यदि आप साइलेंट पर रखोगे ना, आपके पास किसी का कॉल आएगा तो वो सुना ही नहीं देगा, ठीक है। यहाँ पर इसके नीचे आ जाओगे, यहाँ पर आप लोगों को एक सेटिंग्स और दिख जाएगी, साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड। यदि आपके डिवाइस में ये सेटिंग्स ऑन है ना, तो इसको भी ऑफ कर देना, ठीक है। दोनों सेटिंग्स को ऑफ कर देना। तीसरी सेटिंग्स है यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब की। तीसरी सेटिंग्स आप लोगों को दिख जाएगी डू नॉट डिस्टर्ब की। कई बार क्या होता है दोस्तों, आपके घर में छोटे बच्चे होते हैं, उनको आप मोबाइल दे देते हो, ये इधर उधर छेड़खानी करके ये सेटिंग्स यहाँ पर आपको ऑफ कर देते, सॉरी ऑन कर देते आपके मोबाइल में, जिसके कारण आपके पास कोई भी कॉल वगैरह आएगा या आपके फ़ोन के स्पीकर में आवाज़ आना बंद हो जाएगा। तो सिंपली आप लोगों को इस सेटिंग्स को भी ऑफ कर देना, यानी कि तीनों सेटिंग्स को यहाँ पर ऑफ कर देना। और ये यहाँ पर मीडिया की, रिंगटोन की, अलार्म की, जितनी भी सेटिंग्स है ना, सबको यहाँ पर फुल कर देना। जब आप चेक करके देखना कि आपके डिवाइस में ये प्रॉब्लम सोल्व होती है या नहीं होती, आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ बढ़ती है या नहीं बढ़ती। लेकिन तब भी आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ नहीं बढ़ती ना, तो लास्ट ट्रिक करने के बाद मैं 110% गारंटी देता हूं दोस्तों, आपके फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ बढ़ जाएगी। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को अपने मोबाइल के प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना, यहाँ पर सर्च वाला आइकन के ऊपर टैप कर देना और सर्च क्या करना है आप लोगों को दोस्तों, आप लोगों को एक एप्लीकेशन को सर्च कर लेना जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर। तो इस एप्लीकेशन का लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, यहाँ पर देख सकते हो 5 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है और 4.3 की यहाँ पर रेटिंग है। मैं किसी ऐप का प्रमोशन यहाँ पर नहीं कर रहा, लेकिन प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, तो आप लोगों को मैं बता देता हूँ, बिल्कुल ही सेफ एप्लीकेशन होने वाली है। तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, नहीं तो प्ले स्टोर पर जाकर सर्च कर सकते हो। मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखी हुई है, ये वाली एप्लीकेशन है। तो सिंपली आप इस एप्लीकेशन को सबसे पहले ऑन कर लेना, यानी कि ओपन कर लेना, यहाँ पर इसको अलाउ कर देना। ये एप्लीकेशन यहाँ पर हाफ में ही ओपन होगी, फुल स्क्रीन में ओपन नहीं होगी दोस्तों, तो घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ऑन हो जाने के बाद यहाँ पर सिंपली सबसे पहले सेटिंग्स का बटन दिख जाएगा, तो सेटिंग्स वाले बटन के ऊपर टैप कर देना। यहाँ पर सेटिंग्स पर आ जाना, मैक्सिमम अलाउ बूस्ट का एक ऑप्शन दिख जाएगा दोस्तों, आप लोगों को इसके ऊपर टैप कर देना। ये यहाँ पर 60% के ऊपर ही सिलेक्ट रहने देना। इसको ना तो आपको कम कर सकते हो, लेकिन 60% से ज़्यादा मत करना, 70 मत करना, 80 मत करना, 90, 100 बिल्कुल भी मत करना, नहीं तो आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डैमेज हो सकता है, ख़राब हो सकता है। 60% ही रहने देना, ठीक है। कैंसिल कर देना, ये सेटिंग्स हो चुकी है हमारी। अब आपको बैक आ जाना। वॉल्यूम तो हमने 100% कर ही दी थी, आप सभी को पता ही है। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा बूस्ट का, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर इसको 20% इंक्रीज कर देना, 20% इंक्रीज कर देना। अब आप कोई भी सॉन्ग वगैरह चला के देखना कि आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ आने लगी, यानी कि तेज आने लगी या नहीं आने लगी, ठीक है। पहले 20% करके देखना, अगर हो गया तो ठीक है, इसको 20% ही रहने देना। यदि फिर भी नहीं होता तो इसको 40% कर देना, ठीक है। लास्ट है 40% से ऊपर मत करना आप लोगों को। 60 तो है, बिल्कुल भी मत कर देना, नहीं तो आपका फ़ोन का स्पीकर डैमेज हो जाएगा। आप लोगों को 40% तक कर देना, 40% मैक्सिमम है। मैं 110% गारंटी देता हूँ कि आपके फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ पहले से अच्छी हो जाएगी, यानी कि बढ़ जाएगी, यानी कि तेज आवाज़ आने
लग जाएगी। तो कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं, कुछ सेटिंग्स करके ही, विदाउट किसी शॉप पर जाए बिना, विदाउट अपने फ़ोन का स्पीकर को चेंज कराए बिना। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे जरूर सेट कर लेना। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अदर न्यू टॉपिक के साथ। थैंक यू एंड टाटा बाय बाय।